ये देखो भाई पब्लिक कुकर आई ट्रैक्टर देखने बैठ गया। रोहित तू तो करके बुलाइए ओए वीडियो बनाई मारी ट्रैक्टर ने देख ले भाई रोहित ने टायर गाल लेते आज पब्लिक देखो भाई कुकर देखने आ रही है आदमी देखना है कुत्ते देखना आया है क्या बात होगी ऐसा क्या कर दिया। तो राम राम भाई सारे भाई ने। तो भाई कल वाली वीडियो में अपन थोड़ी टेस्टिंग सी मारी थी डेथ मशीन और वुल्फ की। और भाई आज वाली वीडियो में आप जो वुल्फ वाला भाई है उसके पास स्वराज 735 है एक, उसके फ्रंट वाले टायर चेंज करांगे। जो डेथ मशीन में पहले डले हुए थे मॉन्स्टर वाले टायर थे तो वो डाल लेंगे आज स्वराज 735 में। तो भाई बिना किसी देरी के एक बार चलते हैं ट्रैक्टर के पास और टायर बदलते हैं और फिर देखेंगे अगर पॉसिबल हुआ तो 2-3 ट्रैक्टर हमारे पास तो निकाल के और वीडियो वगैरह बनाएंगे। तो बने रहना वीडियो के साथ। और भाई 11 तारीख का टूर्नामेंट भी आ रहा है तो 35 पे म्यूज़िक सिस्टम भी रख दिया और फाइबरवुड भी लगा दी। और अब भाई ऐसा देख रहे हैं कि जैसे 735 पे ट्रैली जोड़ के और ट्रैक्टर एक कोई सा एक चढ़ा के लेके जाएंगे, ऐसी सलाह हो रही है। तो देखें क्या रहेगा। 11 तारीख का टूर्नामेंट आ रहा है, अभी टेस्टिंग वगैरह बाकी है तो टेस्टिंग लेंगे आगे वाली वीडियो में लेंगे और पंप वगैरह भी कराएंगे ट्रैक्टर का, फिर लेके चलेंगे ट्रैक्टर को। तो बिना किसी देरी के एक बार चलते हैं और अपना टायर चेंज कर लेते हैं भाई। टायर मशीन लगे क्या था एक और टायर नहीं ज्यादा उठाओ ये मॉन्स्टर टायर है। या भी लेफ्ट पे कराएगी चल न जानी चल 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 हाँ 05 में कर दी बंद है। देख ठीक है नवा बैठ दो थोड़ी बहुत वीडियो बना लेंगे रील बना लेंगे। दूसरा भी गाल दिया वो भी गाल दिया। भाई चल रहे हैं बैर ले गए ट्रैक्टर है लोग देख लो अगले टायरों में। थंबनेल खातर फोटो ली है क्या थंबनेल खातर फोटो ली है। सारे नहीं पर दूंगा अल्लाह तो बना दे इतना फिर भी है थोड़ा लगा तो 2 नट रह गए ये कस का फिर चलना है घर लेकर। ये बना रील इसकी दो नट रह रहे हैं। ऊपर ऊपर घूमा था पीछे तो मैंने बनाया रखे ट्रैक्टर वाले पेंट पुंट मार कर ये खड़ा
डेथ मशीन। ये वर्ड की स्पेलिंग फिर कराई तो कौन ठीक ही लगा नहीं। WRO ये भाई तैयार कराएंगे इसके हो भाई 11 तारीख में आ रहा टूर्नामेंट थोड़ा लेकर चल लाँगे। बाकी आज ही वो पेटी लै दी इसका छतरी अगले टायर कर दिए चेंज रील राल बनाया कर लिया बैर काटा ट्रैक्टर ने। ले भाई लुक चेक करो भाई ट्रैक्टर की। ये देखो भाई पब्लिक देखो भाई कितनी आ रही थी। पब्लिक रिएक्शन देखो। लो भाई वो खड़े हुए दो जने पब्लिक ऊपर देखने आ रही है तो 2 बंदे तो होंगे भाई उठा लग रहा वीडियो बनाने पता कितनी बनागा और बंदे को नहीं आया भाई। क्या बात होगी रोकने से क्या कर दिया भाई बंदे नहीं आए। गेट में भाई थोड़ी बहुत पाती पुती कराएगा वर्ल्ड इसकी 2 एक काट आ दे ट्रैक्टर ने। ए देखो भाई पब्लिक कराई ट्रैक्टर देखने बैठ गए। रोहित तू करके बुलाइए ओए वीडियो बनाई मारी ओए ओ टक तू करके बुला ओड़ा जबला इने ओ टक करके बुला देख हड्डी मार के देखो भाई कुकर देखने गई वीडियो में ट्रैक्टर ने। देख ले भाई रोहित ने टायर गाल ले आज पब्लिक देखो भाई कुकर देखने आ रही है। आदमी देखना है कुत्ते देखना आया है क्या बात होगी ऐसा क्या कर दिया। ला भाई चल लांगे ट्रैक्टर ने लेके ओड़ा दीप लो है पत्ती वेल्डिंग करावांगे। म्यूजिक सिस्टम की पत्ती है पीछे वाली ये वेल्ड करा कर ले आएंगे। फिर तीनों ट्रैक्टर लेकर स्टेडियम में ग्राउंड में वहाँ पे रील राल शूट कराएंगे थोड़ी बहुत। ये देख भाई दीप नु गए रेस्टोरेंट मारूंगा इस गल 35 गल वेल्डिंग करदा करदा नहीं लिया आया। लो ट्रैक्टर देखना है पब्लिक आएगी। ला भाई देखियो रोहित वाला ट्रैक्टर में टायर गाले थे और पब्लिक देखो भाई एक बारी पब्लिक का घना तकड़ा रिएक्शन आ रहा।